तुम यहां पर युद्ध युद्ध खेलते रह गए मंडिया और उसके दलाल ये युद्ध युद्ध खेल रहे हैं तो भगत युद्ध युद्ध युद युद खेल रहे हैं वहां ट्रम्प ने सिखों का प्रधानमंत्री बनवा दिया प्रधानमंत्री सिखों का जिसके के लिए तुम इतना रोए थे चिल्लाए थे तुमने इतना ड्रामेबाजी नोटन की बाजी की थी कहीं ऐसी इसलिए तो नहीं चल रही है नोटन की तुवारी लेकिन ये तो कहानी का, उल्टी होगी उल्टी होगी भाई सिखो मिठाई तो बांट देना फोन नहीं उठा पाता मैं कुछ साथी हो क्योंकि फोन करते हैं इस फोन से कौन से फोन उठाऊं भाई फोन उठाता हूं तब तक फोन कट जाता है फिर बोलते भाई फोन नहीं उठाया भाई फोन ही ऐसा है हालत ही ऐसी है फोन की ठीक है ना लेकिन ये क्या हुआ तुम्हारे तो साथ अनुभव तो ये तो बहुत तो बुरी बनी भाई पाओ पाओ वार रुकवा देते एक फोन कॉल पे बी एस के जवान को मंगवा दो उसकी घरवाली है ना गर्भवती है वो रो रही है चिल्ला रही है चिल्ला रही है वो जो पाकिस्तानी रेंजरों ने पकड़ रखा है युद्ध करेंगे युद्ध करेंगे कर दिया युद्ध हो गया युद्ध पाकिस्तान की ऐप बंद उस चाइना की ऐप बंद कर दी थी बैन लगा दिया था ऐप के ऊपर पाकिस्तान के पांच तारीख को एक और रिजल्ट आना है पांच मई को एक रिजल्ट और, और आना है तब तक तुम्हारे को लगा के रखेंगे इस काम के ऊपर तुम्हारे को इसी काम पर लगा के रखेंगे लेकिन तुम्हारे लिए यार बड़ी दुखदायी खबरें हैं ओहो ऐसा तो किसी के साथ ना करे कोई ਔਰ تمہਾਰੇ ਕੋਹ ਹਕੀਕਤ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਇਹ ਸਭ ਨੋਟੰਕੀ ਚਲ ਕਿਉ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ ਨੋਟੰਕਿਆ ਕਿਉ ਚਲਾ ਰੱਖੀ ਹੈ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿਆ ਸੁਣ ਲਓ ਹਮ ਕਿਉ ਬੋਲ ਲੇਗੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਬਣੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਹਿੰਦੂ ਕਰਦਾ ਜੀ ਜੀ ਸੋ ਦੋਵੇਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਜੰਗ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਕਹਿੰਨਾ ਕਿ ਡਰਾਮਾ ਹੀ ਹੋਊਗਾ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਨਸਲ ਕੁਸ਼ੀ ਕਰਨ ਦੀ ਇੱਕ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਯੋਜਨਾ ਉਹ ਐਡੀ ਪਿਛੋਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸਲ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਆ ਇਹ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖਾਂ ਤੱਕ ਇਹ ਗੱਲ ਪਹੁੰਚਿਓ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਜੱਗ ਲੱਗਦੀ ਆ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖਮਿਆਜ਼ਾ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਭੁਗਤਣਾ ਪਏਗਾ ਸਿੱਖ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੀਆਂ ਭਰਤੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਟ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਹਰ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੌਜੀ ਜਵਾਨ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਇੰਡੀਅਨ ਫੌਜ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅਫਸਰ ਨੇ ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੀ ਫੌਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੌਜੀ ਜਵਾਨ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਿੱਖ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਮਰਹ ਦੇ ਲਈ ਫੌਡਰ ਜਿਹੜਾ ਕੈਨਨ ਫੌਡਰ ਟੋਪਾਂ ਦੀ ਖੁਰਾਕ ਭਰਤੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਕੁਝ ਸਮਝਿਆ ਇਸका ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ ਉਹ ਰੁਕੋ ਜਰਾ ਅਭੀ ਤੁਮਾਰੇ ਕੋਰ ਬਤਾਇਆ ਜਾਏਗਾ ਐਸੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਜੋ ਦਿਖਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ

चौथी तो रात पाकिस्तान ने गोलीबारी गोल की भारतीय जवानों ने भी पाक को मुंह तोड़ जवाब दिया इस बीच रिपोर्ट है कि कई हरक्य सैन्य विमान कराची और इस्लामाबाद लैंड हुए किसने किए भाई सुन लो इन सैन्य विमानों में युद्ध सामग्रियां भी भरी हुई है बताया जा रहा है कि कराची में एक और इस्लामाबाद के छह इस तरह के एयरक्राफ्ट पहुंचे हैं हाल ही में चीन ने पाकिस्तान को घातक जे एफ सत्रह मिसाइल पहुंचाई है भारत के तनाव के बीच तुर्की से पाकिस्तान को बड़ी सैन्य मदद मिली है तुर्की सी एक सौ तीस्य सैन्य विमान ने कराची लैंड किया जिसमें युद्ध सामग्री भरी हुई थी इसके बाद छह और तुर्की सी वन थर्टी विमान इस्लामाबाद के सैन्य अड्डे पर पहुंचे पाकिस्तान से अपने लिए महत्वपूर्ण सैन्य सहायता मान रहा है क्या हो रहा है ये चल क्या रहा है असली खबर तो अभी बताएंगे तुम्हारे को प्रधानमंत्री बड़े मतलब यार तुमने वो किया था कि भाई नहीं होगा नहीं होगा ठीक है ना लेकिन क्या करे ट्रम्प ने एक साल चली और सिखों का प्रधानमंत्री बन गया सिखों का प्रधानमंत्री बन गया एक ही साल में तुम यहां पर चिल्लाते रह गए वहां पर कहानी पलटी हुई तुम्हारे को पता है ना कल चुनाव हुए थे कनाडा के अंदर कल कनाडा में चुनाव हुए थे और असली कहानी यही थी कि उनको चुनाव के ऊपर नजर ना जाए किसी की कनाडा में मार करने की लिबरल पार्टी की बड़ी जीत ट्रंप की धमकियों ने पलटा चुनाव हा एक

चुनाव परिणामों के बाद लिबरल पार्टी को कर्नाटक की संसद की तीन सीटों में से सबसे ज्यादा सीटें मिली है हालांकि तुरंत यह स्पष्ट नहीं है कि उन्हें स्पष्ट बहुमत मिलेगा या नहीं उन्हें सरकार बनाने और कानून पारित कराने के लिए छोटे दलों का सहारा लेना पड़ेगा जिसमें कि अंदर के वो जगमनजीत सिंह है और वो करेगा सपोर्ट ये लिबरल पार्टी वही है जस्टिन ट्रूडो वाली अगर ना पता हो तो बता रहे हैं ये जस्टिन ट्रूडो वाली पार्टी है जिसके ऊपर तुमने जोर लगाया था अब फिर जगमनजीत सिंह सत्ता में बैठेगा फिर बैठेगा वो मार्क कार् के नेतृत्व में लिबरल पार्टी ने उस समय चुनावी वहां पलटी जब ट्रंप ने कनाडा की अर्थव्यवस्था और संपर्कता पर हमला बोलते हुए यहां तक कह दिया कि कनाडा को अमेरिका का क्या राज्य बन जाना चाहिए ट्रंप की इन टिप्पणियों ने कनाडा में जबरदस्त राष्ट्रवादी भावनाओं को जन्म दिया जिससे लिबरल पार्टी को लगातार चौथी बार सत्ता में लौटने में मदद मिली पूर्व लिबरल जस्टिस मिनिस्टर डेविड ने से कहा दिसंबर में हम पूरी तरह खत्म हो चुके थे अब हम सरकार बनाने जा रहे हैं सब मारक के कारण संभव हो गया उधर कंजर्वेटिव पार्टी के नेता पियरे पहली इस चुनाव को पूर्व प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो के खिलाफ जनमत संग्रह पाना चाहते थे ट्रूडो का कार्यकाल महंगाई और आवास संकट के चलते काफी अलोकप्रिय हो गया था लेकिन ट्रंप के अमलोक ने ट्रूडो के इस्तीफे और कॉर्नी के उदय ने खेल को पूरी तरह बदल दिया मोर करनी चुनाव से पहले कहा था अमेरिका हमें तोड़कर अपना बनाना चाहता है ये महज शब्द नहीं है यही असली खतरा है कंजर्वेटिव नेता पायल पोयली एवर ने मतदान करते समय मतदाताओं से अपील की बदलाव के लिए वोट करें लेकिन महीनों तक ट्रंप जैसी शैली में अभियान चलाने के बाद उनका ट्रंप से जुड़, जुड़ाव उन्हें भारी पड़ गया वो ट्रंप से जुड़ा हुआ था वो इंडिया से भी जुड़ा हुआ था अगर ना पता हो तो बता रहे हैं तुमने क्या बोलिया वापिस ये लोग सत्ता में आ गए वहां पर और जो ये चल रहा है ना तो है ये भी चुनाव के लिए ही चल रहा है ये तो जुबानी जंग चलती है ना ये चुनाव के लिए चलती है अगर ना पता हो तो बता रहे हैं तुम्हारा अगर मोटा मोटा समझ में आ जाए तो मोटा मोटा सबको पता है चाइना ने बहुत बड़ा इन्वेस्ट किया हुआ पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ा अगर कुछ करना है ना तो चुनावी ये जुबानी जंग छोड़ के और चुपचाप करो चुपचाप तब होती है कार्रवाई ये नहीं ढोरा पीट देखते ये करेंगे वो करेंगे बस थोड़ा चैनल बैंड कर दिए होगी कार्रवाई पूरी कार्रवाई पूरी यह जुबानी जंग छोड़ के एक बहुत बड़े लोकतांत्रिक देश के प्रधानमंत्री हैं है। के अंदर आज मीडिया पहले बोलती है प्रधानमंत्री का बयान बाद में आता है मीडिया पहले बता रही है बड़े कमाल की बात नहीं है ये मीडिया को भेज दो ना बॉर्डर के ऊपर जब इनको इतनी जानकारी है तो भेज दो इनको बॉर्डर के ऊपर पता लग जाएगा इनको यहां पर बैठ कर बकवास कर देते कभी किसी पर सवाल उठाना कभी किसी अगर कोई सवाल करता है तो उसके खिलाफ उल्टा सीधे बयानबाजी करना उल्टी सीधे बयानबाजी करना हद तक तुम्हारी नोटंकी की ये नोटंकी छोड़कर जो कर करने वाले काम होता है ना वो काम कर लो वो काम करो ताकि लोगों को पता लगे हाँ हमने तो सरकार चुनी दी शिक्षा स्वास्थ्य रोजगार की आज तक बात नहीं होली ग्यारह साल हो गए हमने तो कभी सुनी नहीं आप लोगों ने सुनी क्या पंजाब आप लोगों क्या राय है अपनी राय रखना इंतजार रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार वीडियो को से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल दबाना दोस्तों दीपक यूट्यूब चैनल बात हक और सच की करेंगे हक सच की बात हम करेंगे जिम्मेवारी आप लोगों की है गज के गुरु जी का खालसा गुरु जी की फतेह